प्रणाम मुछाली सरस्वती ऐसे श्री महोपाध्याय यशो विजय जी महाराजा जो एक आध्यात्मिक श्लोक पर एक सुंदर विवेचन कर रहे थे सब लोग नतमस्तक होकर उन्हें नमन कर रहे थे उनकी विध्वता को देखकर सब लोग अहोभाव से विस्मित हुए थे तब महोपाध्याय श्री महास ने देखा कि एक वृद्ध महात्मा जो एकदम निर्लिप दिख रहे थे उनके पास जाकर पूछा क्या आपको कुछ समझ नहीं आया पर उनके मुख पर वही निर्लिपता कुछ प्रतिभाव नहीं उनको हिलाकर पूछा कि आपको समझ नहीं आया जवाब तो दो तब उन्होंने ऊंचे देख बोला कि इतने ऊंचे श्लोक का इतना सामान्य विवेचन पूरी सभा स्तब्ध हो गई कि महोपाध्याय श्री यशु विजय जी महाराजा जो विद्वता की पराकाष्ठा की टोच पर है उनके विवेचन को ऐसा बोल रहे तब उन्होंने वापस उनके आवाज़ में एक रणकार था वो योगी महापुरुष थे उनके मुख पर एक योग का एक अपूर्व तेज दिख रहा था और उन्होंने वापस बुलंद रणकार में बोला के उपाध्याय जी भगवान आपको अभी बहुत पहाड़े और झरने पार करने के बाकी है और महोपाध्याय जी महाराज पहचान गए ये और कोई नहीं अध्यात्म जगत के राजा श्री आनंदगंज जी महाराज आए उन्होंने बोला कि मैं बाल जी हूँ आप यहाँ से अनुसंधान पूरा करो और आनंदगंज जी महाराजा ने वहाँ से रस विवेचन पूर्ण किया और आनंद जी आनंद गंजी महाराज के सहवास से उन्होंने समाधि सतक ज्ञान सार अध्यात्मसार जसवीरास इत्यादि ग्रंथ मोहपदेश महाश्र ने जो अध्यात्म से भरे हुए हैं वो उन्होंने उनकी मदद से सहवास से बनाए ऐसा सुना है और उन्होंने आनंद गंजी महाराजा के गुणों की अष्टपद एक बनाई थी जिनमें आनंद गंजी महाराजा के गुणों है जब आनंद गंजी महाराजा के पास जाकर कोई श्रावक पूछते थे कि वर्तमान समय में सही धर्मोपदेष्टा कौन है तो आनंद जी महाराज अभी बताते थे, थे कि मैं तो संत हूँ सही रक्षक प्रवर्तक और आगम अनुसार कथन करने वाले महोपादेशी यशु विजय जी है इस तरह दोनों की प्रीति अरस परस कितनी गाढ़ थी और दोनों महापुरुष निकट मोक्षगामी है ऐसे महापुरुषों को गुण हमारे अंदर आए ऐसी प्रार्थना छिनागाम अवरुद्ध कुछ भी बोला गया हो तो मीठा में प्रणाम